टाइल्स फिटिंग करने के बाद इस तरह से साउंड आ जाए तो क्या करें। बड़े बड़े टाइल्स लगाने से कहीं ना कहीं साउंड आ जाता है, लेकिन इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि ये टाइल्स बजाने से, ये टाइल्स देखिए ठोकने से टन टन का आवाज आता है, और ये टाइल्स ठोकने से ढप ढप टाइप में आवाज आता है। तो इसका मतलब है कि अंदर से कुछ खाली है। तो इसको कैसे ठीक करें जो साउंड ना आए और अंदर से भर भी जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि पूरा पतला सा घोला बनाना है, पतला सा सीमेंट का घोल बनाना है, और इसको ऐसे ठोक ठोक के पूरा पिलाना है। और जब तक पीना बंद ना कर दे, जब तक मेरा मतलब है कि जब तक अंदर जाना बंद ना कर दे, तब तक आपको डालना है और इस तरह से पिलाना है। तो फिर देखिए, फिर आपका टाइल्स जो भी अंदर में खाली होगा वो भर जाएगा और साउंड नहीं आएगा। तो ऐसे और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करिए। शुक्रिया।